व्हाट्सएप में वीडियो कॉल करते समय आवाज नहीं जा रहा है। गाइज, अगर व्हाट्सएप में वीडियो कॉल करते वक्त आवाज नहीं जा रहा है और आप इस प्रॉब्लम का समाधान ढूंढ रहे हैं, इस प्रॉब्लम का सलूशन ढूंढ रहे हैं, तो इस प्रॉब्लम का सलूशन इस वीडियो में 100% आपको मिलने वाला है। बस आपको लास्ट तक इस वीडियो को देखते रहना है ताकि ठीक से आप सीख सकें और जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। गाइज, अगर आपके व्हाट्सएप में वीडियो कॉल करते समय ना तो आवाज आ रही है ना आवाज जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक करेंगे ये हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। सो गाइज, सबसे पहले आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो आप अपने फोन की सेटिंग को एक बार ओपन करेंगे और सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, जैसे कि मैंने अपने फोन की सेटिंग अब ओपन कर ली है। अब आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर एप्स पर टच करेंगे। फिर आपको एक फीचर दिखाई देगा ऐप मैनेजमेंट, आप यहाँ पर टच करेंगे। फिर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे और नीचे आपको यहाँ पर व्हाट्सएप दिखाई देगा, आप यहाँ पर टच करेंगे और नीचे आप यहाँ पर देखेंगे आपको एक फीचर दिखाई देगा परमिशन, आप यहाँ पर टच करेंगे। फिर आप यहाँ पर देखेंगे आपको अलाउ का ऑप्शन दिखाई देगा और नीचे आपको दिखाई देगा नोट अलाउ। गाइज, अलाउ में वो परमिशन होती है जो आपने व्हाट्सएप को अलाउ की है और नोट अलाउड में वो परमिशन होती है जो आपने व्हाट्सएप को अलाउ नहीं की है। जैसे कि कॉल की परमिशन आपको अलाउ करनी है, उसके बाद आपको कॉन्टेक्ट की परमिशन अलाउ करनी है और वीडियो कॉल के लिए कैमरे की परमिशन भी अलाउ करना जरूरी होता है। लोकेशन की परमिशन चाहे तो आप रहने दे सकते हैं, लेकिन माइक्रोफोन की आवाज जरूरी होता है, क्योंकि अगर माइक्रोफोन की परमिशन नहीं दी है तो गाइज ऐसे में आपका आवाज रिकॉर्ड नहीं हो पाएगा और दूसरे तक नहीं पहुंच पाएगा। और ऐसे में आपको म्यूजिक एंड ऑडियो की परमिशन भी अलाउ करना है। ऐसे में अगर म्यूजिक एंड ऑडियो की परमिशन नहीं है सो गाइज दूसरे की आवाज आप सुन भी नहीं पाएंगे। इस तरह ये सभी परमिशन आपको अलाउ करनी है। कॉल वाली परमिशन भी अलाउ करना है, एसएमएस वाली परमिशन भी आप अलाउ कर सकते हैं। अब गाइज ये सभी परमिशन हमने अलाउ कर दी है। अब आप यहाँ से बैक करेंगे और आपको यहाँ पर अलग अलग सेटिंग और भी दिखाई देती है। एक बार आप स्टोरेज पर टच करने के बाद यहाँ पर कैच पर टच कर दीजिएगा, इससे आपका जो व्हाट्सएप कैच है वो क्लीन हो जाएगा। अब गाइज ये सेटिंग मैंने कर दी है। अब आपको एक और सेटिंग करनी है। आपको क्या करना है, अपने फोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद मोबाइल नेटवर्क सेटिंग में जाना है। उसके बाद जिस सिम से आपका इंटरनेट चल रहा है उस पर आपको टच करना है। अब आपके सामने ये सेटिंग आ जाएगा। आपको अंदर एक सेटिंग मिल जाता है एक्सेस पॉइंट नेम, आप यहाँ पर टच करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे 3 डॉट आपको दिखाई देंगे, आप यहाँ पर टच करेंगे और आपको दिखाई देगा रेस्ट एक्सेस पॉइंट। आप यहाँ पर टच करने के बाद रेस्ट करेंगे। रेस्ट करने के बाद यहाँ पर रेस्टोरिंग में थोड़ा समय लग सकता है। उसके बाद आप यहाँ पर जियो के सामने टिक मार्क करेंगे और यहाँ से आप बैक करेंगे। बैक करने के बाद आप अपने फोन के होम पेज में आएंगे। अब गाइज आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। वीडियो कॉल करते समय अब आपकी आवाज आएगी भी और जाएगी भी। सो गाइज इस तरह आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।